हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का वीडियो है एगो फ्री टू ईयर DTH पर। तो देखिए इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसमें वीडियो तो ओके आ रहा है, लेकिन इसमें साउंड का प्रॉब्लम है। ये देखिए साउंड नहीं आ रहा, खाली थोड़ा सा हमिंग आ रहा है। तो आज इसी फॉल्ट को रिपेयर करके दिखाएंगे, तो बने रहे वीडियो में। मिलते हैं इंट्रो के बाद। हेलो व्यूअर्स, इंट्रो के बाद फिर से एक बार आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पर। ये देखिए इस तरह का फॉर्म में सबसे पहले हम लोग इस पावर सप्लाई से जो 12 से 14 वोल्ट आ रहा है, उस वोल्टेज को चेक करेंगे कि ये वोल्टेज मेरा प्रॉपर बन रहा है कि नहीं। तो इसके लिए मीटर को हम लोग DC रेंज में लेते हैं। मीटर को DC रेंज में लेते हैं और इसको आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। ये देखिए ये वोल्टेज मेरा सही बन रहा है कि नहीं। तो ये देखिए मेरा 3.3 वोल्ट सही बन रहा है। उसके बाद ग्राउंड है, उसके बाद है 12 से 14 वोल्ट। देखिए ठीक बन रहा है। यही वोल्टेज हमारा साउंड सेक्शन में जाता है। ये देखिए यहाँ पर एक एम्पलीफायर IC लगा हुआ है 4558 का। इस पर वोल्टेज चेक करते हैं। तो देखिए ये इसका 1 नंबर पिन है, यहाँ 4 है या 5 है। इस पॉइंट पे यही वोल्टेज यहाँ पूरा आ जाएगा। देखिए 12.78 बन रहा है, यानी थोड़ा सा वोल्टेज ड्रॉप कर रहा है। इसका आधा वोल्ट जस्ट ये 5 नंबर पिन पे बनेगा। देखिए आधा वोल्ट, लेकिन कुछ वोल्टेज यहाँ ड्रॉप कर रहा है। तो ये हमको सस्पेक्ट लग रहा है कि ये इसका एम्पलीफायर IC ख़राब है। अगर मेन IC से गया हुआ है तो फिर और दिक्कत हो जाएगा, काम आपका बढ़ जाएगा। तो इसलिए पहले आपको चेक कर लेना है कि मेरा मेन IC में मेरा साउंड ओके है कि नहीं, आउटपुट कर रहा है कि नहीं। तो इसके लिए हम लोग इस ऑडियो लीड को ले लेंगे और देखिए गौर से देखिए इस जगह पर 2 रेजिस्टेंस लगा हुआ है। आपको जूम करके दिखाते हैं। ये देखिए इस जगह पर ये 2 रेजिस्टेंस है। इसमें ऑडियो इनपुट होता है इस एम्पलीफायर IC में। अगर इसमें टच करके देखते हैं, अगर साउंड आता है तो मेरा मेन IC ठीक है, मेन प्रोसेसर IC ठीक है। तो हम इसको बदलेंगे। देखिए सुन रहे हैं आप, साउंड थोड़ा थोड़ा आ रहा है। ठीक है, यानी मेरा एम्पलीफायर IC ख़राब है, ये IC ख़राब है। इस IC को हम लोग बदलेंगे। तो देखिए बने रहे वीडियो में किस तरह से बदलते हैं। यहीं से खोलेंगे और देखिए इस तरह से थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे। नॉर्मल आयरन से ही खोलेंगे। अब इसमें ये थोड़ा सोल्डिंग लगा लेंगे, इधर से भी और इधर से भी, इस तरह से। ठीक है, ऐसा करके हम लोग इसे देखिए ये हिल चुका है। ये खुल चुका है। ये देखिए वो IC। इसके जगह पर हम लोग एक दूसरा IC लगाएंगे और ये आप थोड़ा सा इस तरह से साफ कर दीजिए पॉइंट सब।
तो ये देखिए एक आईसी है मेरे पास दूसरा, इसका मार्क इधर है। तो व्यूअर्स हमने देखिए आईसी को लगा लिया है। अब बारी आती है इसकी टेस्टिंग की। चलिए देखते हैं कि मेरा साउंड ओके हो रहा है कि नहीं। ऐसे 10 चुनिंदा मसाले जिन्हें भूनकर तसल्ली से मिलाकर बनता है मैगी का वो मैजिक, जिससे आयरन, आयोडीन और विटामिन ए तो मिले ही, पर जो खाए वो कहे कमाल है। मैगी मसाला ए मैजिक। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है मसाला ए मैजिक तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए प्रॉब्लम के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।